रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से खड़ी हुई थी। एक बड़ा तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। तोता बहुत खुश था। एक दिन तोता दाना लेने जाता है, तभी अचानक ट्रेन चल पड़ती है और काफी दूर निकल जाती है। जब तोता वापस आता है तो देखता है कि ट्रेन वहाँ नहीं है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगता है, लेकिन ट्रेन जा चुकी थी। तोता उदास होकर एक पेड़ पर आकर बैठ जाता है। कुछ समय बाद वही ट्रेन वापस उसी स्टेशन पर आती है। तोता खुशी से फड़फड़ाता हुआ उड़ता है और अपने बच्चों से मिल जाता है। इस बार तोता ने घोंसला पेड़ पर बना लिया और फिर रोने लगा, क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।